आपका हमारे चैनल पे स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि मूलांक 5 के जो जातक है उन्हें मोबाइल का कौन सा नंबर ज़्यादा सूट करेगा, कौन सा मोबाइल नंबर उनके लिए लकी होगा, उनके लिए मोबाइल का कलर क्या होना चाहिए, उनके रिंगटोन कैसे होने चाहिए, उनके वॉलपेपर कैसे होने चाहिए, ये हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। मूलांक 5 मतलब किसी भी जातक का जन्म किसी भी महीने के 5, 14 या फिर 23 तारीख को हुआ हो। मूलांक 5 वाले जातक को अपने घर और कार्यालय के नंबर का योग 5 रखने का प्रयास करना चाहिए। यदि इसमें एक नंबर की पुनरावृत्ति हो और इसके अंत में 5, 55, 555 या 15 हो तो बहुत शुभकारी होगा। आपके मोबाइल नंबर का योग अगर 1 हो तो यह भाग्य जगाने में सहायक होगा। इसमें 5 अंक की पुनरावृत्ति और अंत में 1, 11, 111 या 15 आपके लिए सफलता प्रदायक सिद्ध होगा। 2 का अंक हानिकारक हो सकता है। अभी हम रंग और वॉलपेपर की बात करेंगे। इस मूलांक के जातक के मोबाइल का रंग क्रीम और पीला छोड़कर कोई भी हो उत्तम होगा, पर मोबाइल का कवर हरा या लाल आपके लिए ज़्यादा शुभ होगा। वॉलपेपर और स्क्रीन सेवर पर फलों, पेड़ पौधे, जंगल के दृश्य, फिर उसके हरे रंग, कोई भी शुभ चिन्ह सौभाग्यकारी होगा। अब जहाँ तक रिंगटोन का सवाल है तो मूलांक 5 के जातक धीमी और मध्यम गति पर ऊर्जावान संगीत और अर्थपूर्ण गीत बांसुरी, तबला, सितार आदि सेट कर सकते हैं। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।